Hello, good morning to all of you. Today we'll discuss in this video the capacitance of a cable, means capacitance of the single core cable and capacitance of a three core cable. How to calculate the capacitances of a single core cable and how to calculate the capacitances of a three core cable. So the capacitance of a single core cable, this is the single core cable, and capacitance of a single core cable is very easy to calculate. As we know from the formula of the overhead line, the capacitance of the overhead line, the same formula can be used here. So the single core cable means this is the core, inner core, and this is the outer layer or sheath of the cable, and this is in between, it is a insulation. So as we know that the capacitance formed whenever there is a potential difference between any two points, the capacitance will appear. So suppose this conductor has a potential V, operating voltage V, and the sheath is generally assumed as the potential of ground or zero potential. So there is a potential difference between this to this, here V volt to zero volt. So there is a capacitance will appear due to that potential difference, and this two points, two different points of the potential, V and zero potential points, is separated by a distance. It has a radius small r and it has a outer radius is capital R. So there is a difference of potential. So capacitance is created. Capacitance in the general formula of capacitance is given by the 2 pi epsilon upon ln capital R by R. Means the general formula is D divided by R. So D means R capital R divided by small r. Okay. So this is the general formula, and we can use here also to calculate the capacitance of a single core cable. Now how to calculate the capacitance of a three core cable? This is the single core cable, means one conductor is there, and if three core cable is there, then three conductor will be there. So this is the capacitance of a three core cable. So in this three core, three conductors will be there. This is one conductor, two conductor, and three conductor. Each conductor is separated by a internal insulation, the self insulation of a conductor, and then outer insulation of the conductor. So there is three type of the potential difference between this conductor to this conductor, and this conductor to this conductor, and this conductor to this conductor. So three capacitances will be created, this conductor to this conductor, so it is CC. Same potential is this conductor to this conductor, CC means C core, and this to there. So here two capacitances will be there, known as the CC core capacitance. And this conductor, potential of this conductor is different than this outer sheath. So there will be a capacitance between this conductor to the outer sheath. So this conductor to outer sheath, there is a capacitance known as the your sheath capacitance S. Okay, CC core and sheath. Okay, so now how to calculate this capacitance? Now we wish to calculate the capacitance per phase, means one phase, two phase, and three phase. One phase to this means here, this you can see here to here. This is the CN. Okay. So now we wish to calculate the capacitance CN. Now how to calculate this? So this is a equivalent capacitance CN. How to
calculate this capacitance. First, this is the delta connection CC, CC and CC is connected in delta. So first of all, we will convert this delta into the star. So here, let us see 3CC. As you know that whenever the same capacitance is connected, so 3CC will be there. अगर R होता तो R by 3 हो जाता, लेकिन नहीं, चूंकि कैपेसिटेंस है तो कैपेसिटेंस इसका उल्टा हो जाता है. सो 3 CC. नाउ व्हाट इज द अगेन व्हाट इज द दिस टू दिस कैपेसिटेंस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू कैन सी हियर दिस 3 CC विल बी पैरेलल इन CS. व्हाई पैरेलल? बट इट लुक लाइक एज ए सीरीज, बट इट इज नॉट इन सीरीज. वही आप इसको इस तरीके से समझें, ये न्यूट्रल पॉइंट है, ठीक है, एन पॉइंट मान लीजिए इसको. अब ये न्यूट्रल पॉइंट हो गया, ठीक है, एक पोटेंशियल पे हो गया, यानी इस कैपेसिटेंस का एक सिरा न्यूट्रल है. यहां पर भी जो पोटेंशियल है वो भी देखिए ग्राउंड है, और इस ग्राउंड के पोटेंशियल को भी हम न्यूट्रल पोटेंशियल मान सकते हैं. तो ये भी न्यूट्रल है, ये भी न्यूट्रल है, इसका मतलब कि ये वाला जो आपका कैपेसिटेंस है वो इसके पैरेलल हो जाएगा, क्योंकि इस कंडक्टर को हम ऐसे भी इसको यहां पर ला सकते हैं, ठीक है. तो CS और 3CC पैरेलल में हो जाएगा. तो इस कंडक्टर से इसके बीच में या इस कंडक्टर से इसके बीच में एक ही बात हो जाएगी, और तो वो जो पोटेंशियल होगा ऐसे ही सब में हो जाएगा. ये भी इसके पैरेलल आ जाएगा, ये इसके पैरेलल आ जाएगा. तो न्यूट्रल से कंडक्टर के बीच का जो पर फेज कैपेसिटेंस होगा, दैट इज द CN इज इक्वल टू CS, ये वाला कैपेसिटेंस, और प्लस ये वाला कैपेसिटेंस CS प्लस 3CC, ठीक है. अब ये हो जाएगा, राइट. नाउ हाउ टू मेजर दिस कैपेसिटेंस, ठीक है, ये समझ में मेरे ख्याल से आ गया होगा आप लोगों को. अगर हम इसकी बात करें, एक फेज को बनाने की बात करें, तो हम इसको इस तरीके से बना सकते हैं. ये वाला जो कैपेसिटेंस है ये इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, और ये आपका कंडक्टर हो गया, और ये जो ये 3CC हो गया, इसके पैरेलल ही हम इस कैपेसिटेंस को भी लगा सकते हैं. यानी CS वाला जो कैपेसिटेंस है वो इसके पैरेलल इस तरीके से हम लगा सकते हैं. दिस इज द CS, और ये जो कैपेसिटेंस है ये है आपका 3CC, ठीक है, ये 3CC कैपेसिटेंस. तो 3CC और CS, और ये जो देखिए इसको हमने केवल एक फेज बनाया है, ये आपका न्यूट्रल पॉइंट हो गया, ठीक, और ये कोई भी ए फेज का पॉइंट हो गया, राइट. तो न्यूट्रल और ए फेज के बीच में 3CS और CC. अब ये तो आ गया हमारा एक्सप्रेशन CN इज इक्वल टू CS प्लस 3CC. अब CS और CC हमें निकालने होंगे, ठीक है, CS और CC हम लोगों को कैलकुलेट करने हैं, और रेदर देन मेजर करने हैं, मेजर करते हैं इसको जनरली. तो कैपेसिटेंस LCR मीटर से हम जनरली मेजर करते हैं. अब मेजर करने के लिए हमारे पास में दो मेथड्स होते हैं, और उन दो मेथड्स को दो एक मेथड का पूरा प्रोसीजर है, तो दो प्रोसीजर करेंगे हम, उसके बाद में हम इसको मेजर कर लेंगे. तो सबसे पहला जो प्रोसीजर है वो क्या है, वो ये है कि बंच द 3 cores, ओके, बंच द 3 cores एंड मेजर द कैपेसिटेंस बिटवीन बंच्ड कंडक्टर एंड सीथ, ठीक है. अब इस वाले फिगर में आप देख लीजिए, ये है पॉइंट नंबर 1, बंच द 3 cores, जो 3 conductor हैं उनको आपस में आपको बंच कर देना है, उनको आपस में जोड़ देना है, शॉर्ट सर्किट कर देना है. एंड मेजर द कैपेसिटेंस बिटवीन बंच्ड कंडक्टर्स और बंच्ड कंडक्टर्स, यानी ये वाला देखिए बंच्ड कंडक्टर आ गया, इस कंडक्टर एंड द सीथ, और ये सीथ आ गया. तो इसके और इसके बीच में आपको कैपेसिटेंस मेजर कर देना है. तो LCR मीटर से मान लीजिए हमने मेजर किया, तो CA वैल्यू आई, तो ये अननोन वैल्यू हो गई, ओके, हमने मीटर से निकाल ली, ये नोट कर ली CA वैल्यू. तो लेकिन अब ये होगा कितना CS, अब आप इसको देखिए इक्विवेलेंट सर्किट के हेल्प से देखिए, ये तो खत्म हो जाएंगे CC, CC और CC, क्योंकि शॉर्ट सर्किट हो गया, तो इसमें से कोई भी नहीं रहेगा CC.
तो इस पॉइंट और इस वाले पॉइंट से, चूंकि देखिए ये सी एस और ये सी एस और ये वाला सी एस, अब तीनों इस तरीके से पैरेलल में हो जाएंगे। आप इसको इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं, देख लीजिए ये वाला, देखिए एक पॉइंट आ गया। ओके, ये मान लीजिए अगर बाहर का सीध पॉइंट आपका, मान लीजिए ये कंडक्टर का पॉइंट है, यानी ए कंडक्टर मान लेते हैं हम इसको, ठीक है, और इसको एस एस मान लेते हैं, सीध हो गया। तो ए कंडक्टर अगर हमने मान लीजिए ये ले लिया, ठीक है, अब आप देखिए ए कंडक्टर ये पूरा घुमा करके ये ऐसे आ जाएगा। बाहर का जो सीथ है इसी से सारे पॉइंट मिले हैं, इससे ये भी है, इससे ये भी है, तीनों सी एस इसी से मिले हैं, तो सीथ से भी ये इस तरीके से मिले हैं, तो तीनों देखिए पैरेलल में आ गए। तो सी ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री सी एस। देखिए सी ए इज इक्वल टू थ्री सी एस, तो अब कैसे क्या होगा, सी एस इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी एस इज इक्वल टू हो जाएगा, इसमें देख लीजिए सी एस इज इक्वल टू सी ए इज इक्वल टू थ्री सी एस। ओके, नाउ सी एस कैन बी कैलकुलेटेड एज सी एस इज इक्वल टू सी ए बाई थ्री, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब सी एस हमारा निकल गया, इससे सी ए आपको मालूम है, तो सी ए बाई थ्री कर देंगे, सी एस मालूम हो जाएगा। हमें क्या क्या निकालना था, सी सी भी निकालना है, तो जो सेकेंड टाइप है उससे सी सी निकल आएगा। कैसे निकल आएगा सी सी, देखिए इसमें प्रोसीजर देख लीजिए, कनेक्ट एनी टू कोर्स, किन्हीं भी दो कोर को हम कनेक्ट करेंगे टू द सीथ, सीथ से, एंड मेजर द कैपेसिटेंस बिटवीन रिमेनिंग कोर एंड द सीथ। तो ये देखिए कैसे होता है, ये यहां से देख लेते हैं इसको, ये देखिए ये फिगर है। उन्होंने कहा कि इसमें प्रोसीजर में क्या है, दो कोर को सीथ से कनेक्ट कर दिया, तो हमने एक कोर को कर दिया और दूसरे कोर को भी सी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये भी सीथ ग्राउंड हो गया, ये भी ग्राउंड हो गया। जब दोनों इस पॉइंट, इस सी के दोनों पॉइंट ग्राउंड हो गए, इसका मतलब ये भी एक तरीके से ऐसे हम कर सकते हैं, इसको शॉर्ट सर्किट ही हो गया, ठीक है, तो ये इसकी वैल्यू खत्म हो गई, ये भी शॉर्ट सर्किट हो गया, इसका कोई मतलब नहीं रहा, ठीक है। अब आप देखिए, अब इसके और मेजर द कैपेसिटेंस बिटवीन थर्ड कंडक्टर, यानी ये वाला, अब इसको हम अगर ए थर्ड कंडक्टर को ए मान लेते हैं, ठीक है, ए थर्ड कंडक्टर को हमने ए मान लिया, ऐसे ये मान लिया, और इसको हमने थर्ड कंडक्टर को ए मान लिया, इसको सी एस मान लिया हमने, तो ए और एस के बीच में सी बी आपका आ जाएगा, और इस सी बी को मेजर कर लेंगे। क्या आप बता सकते हैं कि ये क्या कितना होगा ये वाला सी बी। अब आप देखिए यहां से, यानी एस पॉइंट से हम करते हैं, एस ये हो गया, ठीक है, एस पॉइंट ये हुआ, ये ए वाला पॉइंट हो गया, ए वाला पॉइंट हमारा ए आया, ये ए वाला ये आ गया हमारा पॉइंट, ठीक है, ये देखिए। अब हमें क्या करना है, एस और इसके बीच में सी भी निकालना है, तो एक तो ये सी एस आ गया, ठीक है। अब इसमें देखिए सी सी, ठीक है, सी सी और ये वाला सी सी, ये दोनों आपस में जुड़ गए, ये दोनों देखिए आपस में मिल गए। अब ये वाला कनेक्शन किधर है, ये एस से जुड़ा हुआ है, ये ध्यान रखिए। तो ये जो कनेक्शन आया ये कहाँ गया, ये आपका एस से जुड़ गया, ठीक, ऐसा ही तो है, ये एस से जुड़ गया। इसका क्या मतलब हुआ, ये पूरा जो दोनों सी सी हैं, इसको हटा दीजिए, इसको ये नहीं है, इसको कैंसिल कर दीजिए, ये वाला पॉइंट इसी तरीके से तो है, ये एस से जुड़ गया। इसका मतलब क्या हुआ, इसके और इसके बीच में निकालना, सी एस तो ये हो गया, सी सी और सी सी पैरेलल में है तो टू टू सी सी आ जाएंगे, फिर सी एस और ये जो टू सी सी ब्रांच है ये भी आपस में पैरेलल में कनेक्ट हो गई, ठीक है, क्योंकि एक पॉइंट इससे है और एक इसका पॉइंट ये ऐसे चला गया, ठीक। तो ये फाइनली ये सी एस और ये टू सी सी ये भी पैरेलल में हो गए, सो ये सी बी इज इक्वल टू सी एस प्लस टू सी सी। तो यहां से हम सी एस इज इक्वल टू सी ए बाई थ्री पहले से ही हम कैलकुलेट ही हो गया था, नाउ सी बी इज इक्वल टू सी ए बाई थ्री प्लस टू सी सी, सो सी सी यहां से निकाल लेंगे, सी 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 कोर इज इक्वल टू सी बी बाई टू माइनस सी ए बाई सिक्स, ये आ गया। अब हम लोगों ने सबसे पहले जो कैलकुलेट किया था सी एन इज इक्वल टू सी एस प्लस थ्री सी सी, सी एस की वैल्यू हमारी पहले ही आ गई सी ए बाई थ्री, सी सी की वैल्यू ये आ गई सी बी बाई टू माइनस सी ए बाई सिक्स, सी ए और सी बी के टर्म्स में इसको निकाल लिया। नाउ द कैपेसिटेंस टू न्यूट्रल, ये सी एन इज इक्वल टू थ्री सी बी,
ठीक है, सी बी माइनस सी ए बाई सिक्स। ये फॉर्मूला हम सीधे ही निकाल सकते हैं, सीधे ही यूज कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखिए कि सी ए क्या है और सी बी क्या है। सी ए का मतलब क्या है कि तीनों जो कोर को बंच कर दिया उसके बीच में और सीध के बीच का कैपेसिटेंस है। सी बी क्या है, दो कोर को हमने बंच किया तो तीसरे कोर और सीध के बीच का कैपेसिटेंस है। ये बहुत ध्यान रखिए, उल्टा नहीं होना चाहिए, कहीं आप ऐसा ना कर दें कि तीनों कोर को बंच करके फिर सी बी मान लें उसको। तो सी ए और सी बी को बहुत ही ध्यान से आपको देखना है, तो उसके बाद में आप सी एन कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये अक्सर आ जाता है, अगर आपने सी एन कैलकुलेट कर लिया तो आप चार्जिंग करंट भी निकाल सकते हैं। तो न्यूमेरिकल्स के लिए मैं एक अलग से वीडियो इसका आपको दूंगा बना करके, जिसमें हाउ टू सॉल्व द न्यूमेरिकल्स ऑफ दिस होल केबल, केबल का जो चैप्टर है उसमें से मेजरमेंट ऑफ द कैपेसिटेंस, मेजरमेंट ऑफ द रेजिस्टेंस एंड डाइलेक्ट्रिक लॉस, मेजरमेंट ऑफ द डाइलेक्ट्रिक लॉस का वो पूरा देंगे। तो एक लेक्चर आपका डाइलेक्ट्रिक लॉस का भी रहेगा। ठीक है, तो ये था ऑल अबाउट द मेजरमेंट ऑफ कैपेसिटेंसेस ऑफ ए सिंगल कोर केबल एंड मेजरमेंट ऑफ द कैपेसिटेंसेस ऑफ ए थ्री कोर केबल। होप यू विल अंडरस्टैंड। तो अगर आपको लेक्चर समझ में आया है, अच्छा लगा है, तो इसको शेयर भी कीजिए और लाइक कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को तक ये पहुंच जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठाएं। आपको मैं बता दूं कि ये गेट में भी आता है। ठीक है, ये गेट के सिलेबस में है, ईएस के सिलेबस में है, सभी जगह ये केबल का चैप्टर आता है और कैपेसिटेंस इन न्यूमेरिकल्स आते जरूर हैं। तो ये फार्मूला भी ध्यान रखिए, मेथड्स आते हैं, थ्योरी भी इम्पोर्टेंट है और इसका न्यूमेरिकल्स भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, ठीक है, ओके, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।